अगर कहीं को सराइकी समझ नहीं आती तो उस अखी देख दी जिमें पहाड़े को दरिया चटेंदे रह वेंदन आहिस्ता आहिस्ता उमें कई सालें के असां रोत को हैं तो दरिया में वाते छे वो सब खादी वेंदन मतलब एक सैलाब आने सारी हर शय लोड के लगा वेंदे भला सब 5 साल लगदन छत्तां लिपाइने कंधा उसराइने अपना जमीन सीधा कराइने माल मवेशी दिंदे भला एक न टुटदी है भला असां उथे ही खड़ दे ठीक है कुदरती आफता इन्हें कोई हल अगर कहीं के कह नहीं तो आके अगर इनका कोई मुकम्मल हल कह नहीं मुस्तकिल हल कह नहीं तो कम अज कम टाइम ते पहुंच के बर वक्त लोगों की मदद कर सकते हो और आवाज तो बुलंद कर सकते हो लोगों ने